एक्टिंग्विशर तैयार नहीं हुई इसलिए फायर टेंडर द्वारा आग को बुझाया जा रहा है। और पाइप फैला के और ये फायर टेंडर बुझाया गया सफलतापूर्वक। आपने देखा कि जब आग फायर एक्सटिंग्विशर से नहीं बुझी, कंट्रोल वे में नीचे उतारा जाता है ताकि विक्टिम में आग लगी हुई है और विक्टिम के नीचे आने पर वहां पर उपस्थित मेडिक के द्वारा उसको रिसीव किया जाता है और उसके बाद उसको मेडिकल पोस्ट पे ले जाता है क्लियर में से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एम्बुलेंस है। अब उसको ट्रॉली से सामने की तरफ ले जाए जो